हेलो दोस्तों, मैं हूं पंकज और स्वागत है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल टेक्निकल साथ में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाऊंगा कि एक फैन में दो रेगुलेटर कनेक्शन कैसे किया जाता है। ठीक है, तो देखिए, सबसे पहले टू वे स्विच, दो रेगुलेटर आपको ज़रूरत है और कुछ वायर की ज़रूरत है। ठीक है, तो चलिए आपको दिखा देता हूँ इसका कनेक्शन कैसे किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, आपका जो रेगुलेटर है, ये दो टू स्विच में लगेगा। ठीक है, एक रेगुलेटर का जो दो वायर है, एक वायर ये टू स्विच के नीचे लगा, तो दूसरा टू स्विच के नीचे भी एक रेगुलेटर का वायर लगा। ठीक है, दूसरा तरफ ये रेगुलेटर का दो वायर टू स्विच के ऊपर लगा है। तो आपको क्या करना है, दिखा देता हूँ कहाँ पे फेज लगेगा, कहाँ पे न्यूट्रल लगेगा और कहाँ पे फैन का वायर कनेक्शन होगा। तो देखिए दोस्तों, इस तरह करने से आप चाहें तो यहाँ पे घर का जो मेन बोर्ड है, यहाँ पे आप फैन स्विच ऑन करके उसी बोर्ड का रेगुलेटर आप कमा बढ़ा सकते हो। ठीक है, कम बहुत कर सकते हो। और जो बेड के पास स्विच होगा, उसके पास जो रेगुलेटर होगा, वहाँ से भी आप कमा बढ़ा सकते हो। यहाँ पे आप लगा के अगर मेन स्विच बोर्ड में स्विच ऑन करके रेगुलेटर लगा के गए हो, तो आप बेड के पास जो आपका स्विच बोर्ड होगा, यहाँ से आप फैन का रेगुलेटर स्पीड कमा सकते हो इस रेगुलेटर के जरिए। तो मैंने फेस किया हूँ। ठीक है, मैं क्या इस दोनों टू स्विच के एक टर्मिनल पे, बीच में जो टर्मिनल है, आप चाहो तो यहाँ पे फेज दे सकते हो या फिर यहाँ पे फेज दे सकते हो। ठीक है, फिलहाल मैं इसी वायर को, ये मेरा फेज इनपुट किया हूँ। और हमारा जो ये जो दो वायर है, ये वायर फैन में कनेक्शन होगा। ठीक है, फैन पे जो दो वायर पॉइंट होगा, फैन से निकला हुआ उस पॉइंट पे लगेगा। तो आपको दिखा देता हूँ डायग्राम के जरिए भी इसको कैसे इसका कनेक्शन है। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको डायग्राम दे दिया हूँ, आप यहाँ पे भी आसानी से समझ सकते हो। ये दो टू वे स्विच है। ठीक है, और ये दो फैन रेगुलेटर है, पैरेलल कनेक्शन करना है। अगर नीचे लगा रहा है तो उस दूसरी टू वे स्विच का नीचे भी आपको इस एक वायर लगाना है रेगुलेटर का। इस तरह दूसरा का रेगुलेटर का वायर भी इस तरह कनेक्शन होगा टू वे स्विच में एक टर्मिनल पे। ठीक है, जो दो पॉइंट रहा है, इसमें एक किसी भी पॉइंट पे अगर यहाँ पे फेज दिया गया है, तो इसलिए इसका फैन का कनेक्शन वायर यहाँ पे कनेक्शन किया गया है। अगर आप यहाँ पे फेज दोगे तो यहाँ पे आपका फैन का वायर कनेक्शन होगा। फिलहाल मैं यहाँ पे फेज वायर कनेक्शन किया हूँ और इसका न्यूट्रल डायरेक्ट गया है फैन को, और दूसरा जो वायर है फैन का वायर, एक वायर यहाँ पे लगा है।